तो भाई हम खड़े हैं अभी इटली में, और इटली में चलने का मज़ा ही कुछ और है, क्योंकि हर पेट्रोल पंप पे आपको फ्री में बाथरूम और शावर मिलते हैं। जिस तरह अपने इंडिया में जैसे वो मैंडेटरी होता है ना कि पेट्रोल पंप पे ये वो चाहिए, तो उस हिसाब से यहाँ पे भी होता है। तो हम आए थे उस दूसरी रोड से, ठीक है। तो मेरे को कल रुकना था वो दूसरी वाली पार्किंग में, क्योंकि यहाँ से मेरे को आगे जाना था 60 किलोमीटर। तो वहाँ पे कल 1-2 घंटा इंतज़ार करने के बाद भी मेरे को पार्किंग नहीं मिला। तो फिर मैं यू टर्न करके फिर इस पार्किंग में आया, जो कि मैं 8 किलोमीटर आगे गया, फिर 8 किलोमीटर यू टर्न करके यहाँ आया। तो अभी मेरे को सुबह यहाँ से जाना है, तो अभी फिर मेरे को यू टर्न करने के लिए यहाँ से 18 किलोमीटर जाना है और 18 किलोमीटर फिर आना है। मतलब यू टर्न का बहुत ही ज़्यादा लफड़ा है। यहाँ पे भी उतनी जगह नहीं मिली, बाकी गाड़ियाँ खड़ी है। और यहाँ पे ये बस के लिए स्पेशल होता है, यहाँ पे कोई गाड़ी खड़ी नहीं कर सकता। तो भाई वीकेंड में थोड़ा सा पार्किंग का दिक्कत रहता है। बाकी इटली में ये थोड़ा धूप है, अभी मौसम भी बहुत सही है, क्योंकि जर्मनी साइड तो बिल्कुल माइनस में और ठंडे शुरू हो गई है। तो यहीं पे इटली में अभी मौसम नॉर्मल है। देखो गाड़ियाँ सब लगी है, आगे पीछे कोई इधर उधर। यहाँ पे क्या सिस्टम है, अपने को बस किसी का रास्ता नहीं रोकना है। ये रास्ता निकल रहा है आगे और दूसरी साइड वो रास्ता भी जा रहा है, तो किसी का रास्ता नहीं रोकना है। बाकी आप कहीं भी खड़े करो। मैं एकदम देखो एंट्री पॉइंट पे खड़ा हूँ, यहाँ से जो पार्किंग में एंट्री होते हैं ना यहाँ पे। बाकी वो भी गाड़ियाँ, कल मैं वहाँ बहुत घुमा था लेकिन बिल्कुल भी जगह नहीं मिली। फिर भी ये गाड़ी वाले ना रात को भी आके कहीं इधर उधर एडजस्ट करते हैं। ये मसला होता है जी। चलो